जी अस्सलाम वालेकुम गुड आफ्टरनून अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपने नए व्लॉग की तरफ बढ़ रहे हैं और आज बहुत अहम इवनिंग है हमारी और कल बहुत ख़ास दिन ठंडे ठार कमरे में नरम बिस्तर पर लेट कर मज़दूरों के दिन पर पोस्ट करने से बेहतर है कि अल्लाह ताला ने तौफीक दी हुई है तो बाजार जाएं अपनी इस्तात के मुताबिक चंद मज़दूरों को एक दिन की मज़दूरी जो है वो किसी इस उसमें दें कि आप उनकी खिदमत कर सकें और उन्हें भी पता चले कि उन्होंने घर वापस जाना है और रेस्ट करना है अपने घर वालों के साथ यकम में सेलिब्रेट करनी है यहाँ मज़दूर को मरने की जल्दी यूँ भी है मोहसिन कि ज़िंदगी की कशमकश में कफन महंगा ना हो जाए जो मौत से ना डरता था बच्चों से डर गया एक रात खाली हाथ मज़दूर जब घर गया में है अपने सराउंडिंग में अपने घर में काम करने वाले सर्वेंट्स को अपने सराउंडिंग में सफ़ेद पोश लोगों को देखें और उनकी खिदमत करें अब ये आप पर है कि आप उनकी ख़िदमत कल के दिन किस तरह कर सकते हैं उनका कल का चूल्हा बंद होने से पहले उसको जला दें उनकी खदमत इस तरह करें कि उन्हें स्पेशल फ़ील हो हमारे यहाँ इस दिन को मनाया तो जाता है बहुत बट अनफॉर्चुनेटली जिस जो मनाते हैं वो तो काम ही करते हैं तो आज के दिन मेरा यही पैगाम है आप सबको कोशिश करें कल के यकम में रूटीन के यकम में से चेंज हो और आप किसी दिहाड़ वाले के घर किसी ताज़ी मज़दूरी करने वाले के घर कुछ खुशी का बायस बन सकें उसके लिए कुछ सुकून का बायस बन सकें तो हम अपने ब्लॉग के बहुत नज़दीक आ चुके हैं देखते हैं आज हम कौन सा मजदूर ढूंढते हैं आज हमारी पूरी फोकस है मजदूर ढूंढने पर तो बहुत करीब हम आ चुके हैं अपने इलाके के तो इनशाला मिलते हैं हम आपको तब तक के लिए अपना ख्याल रखें आओ पूछते हैं भाई क्या चुन रहे हैं आप बैग्स में कचरा कचरा चुनते हैं अच्छा कहाँ रहते हो इतनी दूर से यहाँ आते हो कचरा चुनने से अच्छा अच्छा तो फैमिली भी है कितने बच्चे हैं एक बच्चा अच्छा तो कितना को बन जाता है ये सारा दिन ये सारा दिन ये बैग्स वगैरह चुनते हो गत्ता वगैरह कितने को दिहाड़ बन जाती सात आठ सौ बन जाता है अच्छा डेली आते जाते हो अच्छा सही ये पकड़ो भाई की कोई हेल्प करते ये भी पकड़ो अच्छा आपकी कोई मदद कर दूँ इजाज़त है अच्छा ये हूँ मेरा इसमें से आप निकालो आटा निकालो हाँ शॉपर में से निकाल लो ना यहाँ रखो यहाँ चलो भाई कबूल करे ठीक है मैं मुझे नज़र आया मैंने कहा मेरा भाई लगता है खाना खा रहा है दोपहर का ठीक है तो ये आटा रखो तुम्हारे काम आएगा ठीक है बहुत शुक्रिया अमूमन तो आज आप लोगों का दिन है मज़दूरों का मज़दूर बेचारा लगा हुआ है खेतों में बैठा इस तरह धूप पर खा रहा है और हम लोग छुट्टी मना रहे हैं ठीक है भाई तो क्या नाम है मेरे भाई का अच्छा तो ये शुरू से यही काम करते हो या अब शुरू किया है पहले क्या करते थे अच्छा सही चलो भाई कबूल करो अल्लाह ताला सुखी रखे तुम्हें ठीक है शुक्रिया जजाकल्ला भाई बहुत शुक्रिया बाजी आ जाए असला बाजी आगे दिनु। आगे दिनु। क्या हाल है बाजी क्या बना रही है आज क्या सब्जी का प्लान है क्या सब्जी है करेले बना रही है माशाल्लाह और ये पतीले में क्या बना रही हैं चावल बना रही हैं ये करेले और चावलों का तो जोड़ ही नहीं है खामोश हो जो। अच्छा अच्छा तो बाजी हम आपके पास रम जान में आए थे और हमने कहा जाके बाजी को मिल के आए और और बच्चे भाई सब खैरियत से हैं बाजी आपने क्या बताया था भाई क्या मजदूरी करते हैं सरी का काम करते हैं अच्छा और आप भी गालबन घर नहीं होते आप भी घरों में काम करते हैं अच्छा तो बाजी फिर बच्चों को कौन देखते हैं अच्छा अच्छा तो माशाल्लाह तीन बेटियां हैं आपकी हाँ और एक बेटा है। सही तो अब आपको अभी अभी मेरा ख्याल थोड़ी देर पहले ही आप आए हैं घर सही अच्छा अच्छा सही अच्छा बाजी तो कल यकम में है और अल आपको छुट्टी है और माशाल्लाह आप एजुकेटेड लोगों के घर काम कर रहे हैं तो क्या उन्हें नहीं पता इस चीज़ का कि आपको थोड़ा सा रेस्ट होना चाहिए तो कल के तो दिन है देते नहीं कोई भी नहीं छुट्टी देता नहीं। अच्छा।, नहीं। अच्छा अच्छा बाबा जी हम आपके पास इसलिए आए हैं कि हम कल का दिन आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं आप लोगों की वजह से ही हम लोगों की खुशियाँ सुकून सब कुछ वाबस्ता मैं समझती हूँ कि अगर आप लोग ना हो तो हमारी जिंदगी स्मूथ नहीं चल सकती तो उस चीज़ के लिए हम आपको सल्यूट करते हैं और एक छोटा सा गिफ्ट जो है वो हम आपके लिए लाए हैं ये प्लीज कबूल करें और थोड़ा सा आप आग से साइड देखेंगे तो हमें अच्छा लगेगा ये बाजी आपके लिए थ्री पीस लॉन का सूट है सबसे पहले तो ये बताएं कलर कैसा लगा आपको माशाल्लाह आप खुद भी बहुत प्यारी हैं यंग हैं एनर्जेटिक हैं तो हमने कहा कि थोड़ा सा जवानों वाला रंग ही आपको दिया कैसा लगा प्यार है, प्यार है? बाजी। अच्छा लगा बाजी खुद सी लेते हैं या स्टिचिंग करवाएंगे कर अच्छा चले ये हमारा बहुत पुरखलूस तोहफा है लाजमी करवाइएगा और पहनिएगा क्या कहना चाहेंगे जिन्होंने ये आपके लिए भेजा थैंक यू थैंक यू तो जजाकिला बाजी और आप सबकी वजह से ही जिंदगी के तमाम रंग हैं हम आपको सल्यूट करते हैं और हमारा ये जो खून पसीना जो लोग बहाते हैं हमारे लिए स्पेशली ये सारा मजदूर तबका जिनकी कल छुट्टी का दिन है तो मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला तो तो हमारे मुल्क के हालात इस कदर अच्छे कर दे कि हर मजदूर ये दिन अपने घर में मनाए अपने बच्चों के साथ जैसा बाजी खुश रहे आबाद रहे खुशियाँ बांटे थैंक यू अल्लाह हाफिज बोझ कांधों से कम करो साहब दिन मनाने से कुछ नहीं होता जिसके नाम छुट्टी है खुद वो काम पर जाएगा मेरे वतन में मजदूरों का दिन मनाया जाएगा कितनी बेटर रियालिटी है कि जिनके लिए हम ये दिन मनाते हैं वो लोग उसी रूटीन में अपने घरों के काम भी करते हैं बाहर के काम भी करते हैं उनके लिए कोई छुट्टी नहीं है कोई सुकून नहीं है कोई ऐसा लमह नहीं है जिसमें उनको सल्यूट दिया जाए कि आप ही हैं जिनसे हमारी खुशियाँ वा हैं आप ही वो सब अहम हैं हमारे लिए नहीं हम एक एक मिनट पर छोटे छोटे मामला में उनको बेज़त करते हैं उनकी तजलील करते हैं उनकी ज़रूरतों को नज़रअंदाज करते हैं क्या भी कभी सोचा हमने कि हम ऐसा क्यों करते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा इस सवाल का जवाब कि हम ऐसा क्यों करते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा व्लॉग बहुत ज़बरदस्त रहा और हम घर वापस जा रहे हैं और तकरीबन तो जो है वो मगरिब तो हो चुकी है और बस हम आज लेट हो गए हैं ठीक है तो बस यहाँ यही कहना चाहूँगी कि यहाँ मज़दूर को मरने की जल्दी यूँ भी है मोहसिन कि ज़िंदगी की कशमकश में कफन महंगा ना हो जाए हाँ इस कदर सैड लम्हात और इस कदर ज़िंदगी की चक्की में पिसता हुआ यह मज़दूर कहीं खोसा गया है उस पसीनों की खुशबुओं में जो उसने मेहनत के लिए अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए अपने बच्चों को पालने के लिए और अपनी बेानतहा ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए बहाया हम तमाम उन मज़दूरों को यकम में पर सल्यूट पेश करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने एक ऐसी औरत को भी सल्यूट पेश किया जो माशाल्लाह अपने मज़दूर शोहर के साथ शाना बशाना अपने बच्चों को पालने में लगी हुई है तो थैंक यू सो मच आसानियाँ बांटें खुश रहें और इनशाला मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट व्लाग में